चलो चलो, जल्दी से आज रात मेरे बंगलो में सोने का किराया दो और आराम से सो जाओ। अंदर ना ठंडी हवा लगेगी ना धूल मिट्टी। वाह रे वाह, क्या किस्मत है। थैंक यू मिस्टर फॉक्स। बंगला तुमने बनवाया और जिंदगी मेरी आराम से कट रही है? वो मेरा बंगलो है मोटू पतलू, और उसकी पूरी साफ सफाई और इंटीरियर का कॉन्ट्रैक्ट तुम दोनों को दिया है। अच्छा हुआ अपने दोस्तों को भी ले आए, अब काम जल्दी हो जाएगा। तो चलो, जब काम हो जाए तो मुझे फोन कर देना। हाँ? मिस्टर फॉक्स डोंट वरी, सब हो जाएगा। चलो बड़े भैया, काम शुरू करते हैं। जागो जागो, इंसान आ गए। छुप जाओ सब, छुप जाओ जल्दी। अरे क्या कर रहे हो, जल्दी उठो। अरे भागो, इंसान आ गए, भागो जल्दी। चलो बड़े भैया, एक रूम आप और घसीटाराम साफ करो, दूसरा मैं और पतलू साफ करते हैं। ओके ओके मेरी यारी। चलो पहले वार्डरोब की सफाई करते हैं। शुक्र है मकान ज्यादा गंदा नहीं है। अरे पतलू, तुम इतना कांप क्यों रहे हो? पैंट पैंट। अरे पतलू, क्या बात कर रहे हो? वार्डरोब में पलंग के नीचे भेड़िया है यार। उड़ी बाबा, पतलू किंग कोबरा भी है अलमारी में। कसम मेरे मिर्जू की, ये मोटे पतले तो है लेकिन मोटू पतलू नहीं है यार। उड़ी बाबा, बाबा बचा रे यार, बस ये बब्बर वाली रू। ओए भालू। रुको रुको, अरे तुम क्यों डर रहे हो? तुमको उन्हें डराना है। ये घर मेरा है, बाहर बोर्ड भी लगा है मिस्टर फॉक्स का। रुक जाओ। जितना हम डरे थे उससे कहीं ज्यादा वो एनिमल्स डर गए थे। वो सब डर के भाग गए। चलो अब साफ सफाई का काम करते हैं। ये वो इंसान है और वो भी निहत्थे हैं। हम वाइल्ड एनिमल्स हैं, इंसान हमसे डरते हैं। हमें उनके इस डर का फायदा उठाना चाहिए। जाओ और उन्हें डरा के भगा दो। किंग कोबरा और ब्लैक पैंथर, तुम दोनों जाओ। उड़ी बाबा, हम अपना 20 साल का तजुर्बा में इतना बड़ा स्नेक कभी नहीं देखा। स्नेक कहाँ है? मोटू पतलू हम
डॉक्टर झटका आप कहाँ थे? ओ मेरे भाई मेरी यार, मैं उनकी बात सुन के डर गया। लोमड़ी ने ये मकान जानवरों को किराए पे दे रखा है और वो सब रात में यहाँ सोते हैं यारी। आपको कैसे पता? ओ मेरे भाई मेरी यार, मेरे पास ये गैजेट है ना, इसके जरिए मैं एनिमल्स की सब बातें सुन और समझ भी सकता हूँ और जो मैं बोलूँगा उन्हें भी हमारी बात समझ में आ जाएगी यारी। ये लो, सब लोग ये गैजेट पहन लो। ये लो। हाँ। साथियों, वो बहुत तेज है। एक दूसरे की सीढ़ी बनाकर ऊपर चढ़ गए और फैन को उखाड़ के नीचे ले आए और अपने हथियार की तरह इस्तेमाल किया। मैं तो डांस कर करके थक ही गया। मेरी कमर में दर्द हो रहा है अब। वो बहादुरी नहीं, शरीफ भी है। मेहमान की खातिरदारी करना जानते हैं। देखो, मुझे शहद का छत्ता गिफ्ट किया। तुम सब बेकार हो, किसी काम के नहीं। मैं जंगल के राजा शेर के पास जाऊंगी। वो घर मेरा है और उसे कोई छीन नहीं सकता। खाली पेट मेरे दिमाग की बत्ती नहीं जलती पतलू। लाइन आ गया तो हम गए काम से। जल्दी कुछ सोचो। आइडिया। डॉक्टर झटका, क्या आप मुझे शेरनी बना सकते हैं? शेर महाराज, मेरी मदद कीजिए। हम आपकी प्रजा हैं। आप ही हमारी रक्षा नहीं करेंगे तो कौन करेगा? हम चलेंगे, अभी चलेंगे तुम्हारे साथ और उनको ऐसी सजा देंगे कि वो भी याद रखेंगे। अरे कितने चालाक हैं ये इंसान। अरे शेर राजा जी, वो नकली है, नकली। उनके धोखे में मत आइए। किंग लायन, मैं इस घर में रहती हूँ, लेकिन इस घर पे कुछ एनिमल्स ने कब्जा कर लिया है। लोमड़ी उनकी सरदार है, लोमड़ी। मैं अब ये जंगल छोड़ के कहीं दूर चली जाऊंगी। मेरी मदद करने वाला कोई नहीं। अरे वो नौटंकी कंपनी है, नकली है, नकली। आज के बाद इस बंगले में कोई नहीं आएगा। ये तुम्हारा है और तुम्हारा ही रहेगा। अरे महाराज, होश में आइए। ये नकली शेरनी है, नकली। यकीन ना हो तो मैं एक पंजा मार के दिखाऊं तुम्हारी उसे। इतनी हिम्मत, हमारी होने वाली रानी को पंजा मारोगे? तो आप ही एक नाखून लगा कर देख लीजिए ना। ओके, अभी देखता हूँ। नहीं नहीं नहीं, ऐसा मत करिए। अगर आपने ऐसा किया तो मैं यहाँ से चली जाऊंगी। हाँ। ओह, तो तुम्हें डर है कि कहीं पोल न खुल जाए। धोखा, मेरे साथ धोखा। अब तुम्हारी बारी, मेरा रोल खत्म हुआ। अरे मैं क्या करूं? खाली पेट मेरे दिमाग की बत्ती नहीं जलती। मोटू, समोसे खाओ और शुरू हो जाओ। शेर जी, जरा यहाँ बैठ के मेरी बात सुनिए प्लीज। ये तो गलत बात है। सारे जानवर अंदर आ जाओ। ये इंसान शक्तिशाली ही नहीं, दिल के भी अच्छे हैं। मेरा फैसला है कि जितने दिन ये इंसान यहाँ रहते हैं, इस घर में कोई नहीं आएगा। और जब ये इंसान यहाँ नहीं रहते, तब तुम लोग यहाँ रह सकते हो। ये मेरा आदेश है। उड़ी बाबा, एकदम सही फैसला किया है। हमें ये फैसला मंजूर है महाराज। हमें मंजूर है, हमें मंजूर है। अरे तो मेरे किराए का क्या होगा? आलसी लोमड़ी, आज के बाद कोई तुम्हें किराया नहीं देगा। खुद मेहनत करो और खुद खाओ। सब यहाँ मुफ्त में रहेंगे। किंग लायन, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब मिस्टर फॉक्स के आने का टाइम हो चुका है। हमें बहुत काम है। हम आपसे फ्री होके जंगल में मिलेंगे। ओके, बाय बाय। मोटू पतलू, मैं छुप के सब सुन और देख रहा था। मुझे यकीन था मेरी प्रॉब्लम को तुम दोनों ही सॉल्व कर सकते हो। इसीलिए ये काम मैंने तुम्हें दिया था। और जानवरों की बात इसलिए छुपा के रखी, वरना शायद तुम लोग यहाँ नहीं आते। सो थैंक यू।
थैंक यू वेरी मच एंड लेट्स हैव पार्टी। तो क्या पार्टी में मैं भी आ सकती हूँ? फ्री का खाना पीना तो बंद हो गया है, चलो फ्री की पार्टी ही सही है।